should fuck her in a Benz. Niggas say they run my वालेकुम, मेरा नाम है तंजील अहमद और आप देख रहे हैं तंजील रिव्यूज़। उम्मीद है पाकिस्तान में देखने वाले लोग खैर खैरियत से होंगे, क्योंकि नज़ला ज़ुकाम और खांसी वगैरह से रिलेटेड काफ़ी ये वबा फैली हुई है। मैं भी तकरीबन 8-10 दिन इस बीमारी से मतलब बर्दाश्त किया। आज कुछ तबीयत बेहतर हुई तो मैं सोचा काफ़ी टाइम हो गया, आज से नई प्रोडक्ट्स ला के रिव्यूज़ किए जाएँ। जैसा कि अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, दो मेरे पास इस टाइम प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। दोनों ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं। इंशाल्लाह हम इनके पूरी तरह रिव्यू भी करेंगे और अनबॉक्सिंग भी करेंगे, लेकिन अभी इस वीडियो में मैं एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करूँगा। इसको अभी हम रहने देते हैं, ये नेक्स्ट में देखेंगे। ये क्योंकि मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया, क्योंकि इसकी क्वालिटी, इसकी बैटरी टाइमिंग इससे बहुत ज़्यादा अच्छी है। ठीक है, क्वालिटी इससे बहुत ज़्यादा अच्छी है। प्राइस में ऑब्वियसली बात है, इससे थोड़ा सा ये ज़्यादा ही होगा। डिटेल में मैं आपको दिखाता हूँ। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लूँ, जैसा कि अब आप देख सकते हैं। ब्लूटूथ स्पीकर स्पेशल क्वालिटी इसमें ये है कि इन्होंने इस तरह आपको बेल्ट दी है। बैक साइड में मैं आपको इसके दिखाता हूँ। ये देखें, इन्होंने आउटपुट दिया है। ठीक है, फिर कार्ड रीडर है, 10 मीटर की इसकी रेंज है, रेडियो है, ऑक्स इनपुट है, हैंड फ्री और सेल फ़ोन है। ये आप देख सकते हैं। इस तरह आप इसे हैंग कर सकते हैं। ये वाले कलर्स अवेलेबल हैं, जिसमें ब्लैक देख सकते हैं आप, ये ब्लू है, पिंक है, रेड, ग्रे, फिर कैमोफ्लाज से रिलेटेड, और ये मतलब थोड़ा लेडीज़ टच आ जाता है। ख़वातीन अगर लेना चाहें तो इसमें भी अवेलेबल होंगे। मेरे पास जो कलर अवेलेबल है वो है इस टाइम सिल्वर। ठीक है, वो देखते हैं कि जिस तरह का ये सिल्वर लिखा है ऐसा ही हो अंदर के नहीं हो। बाकी अब इसके में मैं आपको क्या ख़ास बात बताऊं, वो अब इंशाल्लाह जब आपके सामने स्पीकर आएगा आप तभी देख सकेंगे। अब इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम। ये देखें नाजरीन, JBL की, दरअसल ना ये JBL की हाई क्लास कॉपीज़ होती हैं। ठीक है, चाइना से ये आती हैं और इसमें इस टाइम कुछ नहीं अवेलेबल। ये निकला है, इसमें देखते हैं हम पहले। TG123 इसका मॉडल है। ठीक है, JBL का पता नहीं कौन सा ये मॉडल है जिसकी इन्होंने हाई क्लास कॉपी बनाई है। बाकी ये चाइनीज़ लैंग्वेज में इन्होंने इसका मैनुअल दिया है, पीछे इंग्लिश में है। जो बेसिक फ़ीचर्स हैं वो उन्होंने इसमें दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। अच्छा, इसमें हमारे पास क्या है, इसमें ये एक ऑक्स वायर है और ये इसमें एक बेल्ट है जो कि मैंने आपको दिखाया है। इस तरह आप ये यूज़ कर सकते हैं इसको लगा के। और इसमें ये USB केबल है। स्पीकर उम्मीद तो हाँ यही है कि जिस तरह का इन्होंने डब्बे में हमें कलर बताया हुआ है, ये बिल्कुल वैसा ही कलर है। JBL का ये मॉडल की कॉपी है। ये इसके हुक्स हैं मेटल के। ठीक है, ये इसके सारे बटन्स हैं। ठीक है, और ये क्या है ये देखते हैं हम। ये क्या है। अच्छा, ये इसमें इन्होंने ये माइक दिया है, मतलब जब आप फ़ोन कॉल इस पे सुन रहे हो तो ये माइक के लिए काम आएगा। चार्जिंग है, ऑक्स है, USB की जगह और मेमोरी कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं इसके साथ। बाकी ये इसका स्टैंड है। ये इसके इन्होंने बूफर्स दिए हैं छोटे दो। क्वालिटी माशाल्लाह इसकी बहुत अच्छी है, मैंने यूज़ किया और सीरियसली बहुत अच्छा लगा मुझे। ब्लूटूथ मोड। ठीक है, बाकी मज़ीद इसमें तो कुछ दिखाने को रहा नहीं। आप अब जो इसकी प्राइस है ना वो है तकरीबन 4500। प्राइस मुझे नहीं लगता आपको शायद इसमें ज़्यादा लगे, क्योंकि मुझे इसमें पहले प्राइस ज़्यादा लगी जब मैंने देखा इसको, लेकिन जब मैंने इसे यूज़ किया तो उसके हिसाब से ये प्राइस बहुत अच्छी है। और उम्मीद है कि जो मैं आपको प्राइस दे रहा हूँ ये शायद आपको कहीं से और अवेलेबल हो इस प्राइस में। ये वाला स्पीकर 4500 का है। ठीक है, बाकी अगर मैं कोई चीज़ मिस कर जाऊँ तो आप कमेंट्स में मेरे से पूछिएगा। और नाजरीन, सबसे अहम बात यह कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक या सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपकी सपोर्ट की वजह से ही मैं आज यहाँ तक आ सकूँ। उम्मीद करता हूँ कि आगे भी हम साथ चलेंगे। ये ब्लूटूथ स्पीकर्स इंशाल्लाह ख़त्म होते हैं तो फिर मैं मज़ीद और प्रोडक्ट्स में आऊँगा। मेरे पास जो हैं वो हेडफोन्स भी हैं। ठीक है, मेरे पास टिकटॉक स्टैंड्स जो हैं LEDs वाले, रिंग LEDs वाले। ठीक है, और भी माशाल्लाह बेशुमार प्रोडक्ट्स हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ अब इंशाल्लाह ना जो मैंने वीडियोस पे मेरी ब्रेक थी अब वो रुक गई है
और इंशाल्लाह वीकली ना मैं 3 वीडियोस मैं ज़रूर अपलोड किया करूँगा। और ये चंद और मेरे पास अच्छे ब्लूटूथ स्पीकर्स रह गए हैं। इनके बाद इंशाल्लाह मैं आपको ना हेडफोन्स में मैं लेके आऊँगा और वो भी आपको प्रोडक्ट्स दिखाऊँगा। अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।